दोस्तों ये छोटी माता या चेचक या चिकन पॉक्स बच्चों में अधिकतर होता है, बड़ों में नहीं होता है क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी कम होती है तो इसलिए उनमें हो जाता है। कारण क्या दोस्तों, एक होता है वायरस बैरिसेला जोस्टर नाम का, जो कि बच्चों के अंदर इन्फेक्शन को बढ़ाता है और इस तरह से ये जो है पिंपल्स के द्वारा ये बाहर निकलता है इसका इन्फेक्शन। सो इस तरह से आप देखते हैं जो भी मरीज होता है, जो जो बच्चा इस चीज़ से पीड़ित होता है उसकी पूरी बॉडी पे जो है स्पॉट्स हो जाते हैं या फुंसियाँ टाइप की, चकत्ते टाइप के हो जाते हैं। अब यहाँ पे जो है ये फैलता क्यों है ये समझते हैं। कि कहते हैं कि बहुत ज़्यादा साफ सफाई का ध्यान रखना होता है इस बीमारी में, और जब ये बीमारी हो जाती है, किसी को इन्फेक्शन लग जाता है, तो होता क्या बेसिकली खांसने छींकने से और तो और स्किन के अगर टच करने से भी किसी को छूते हैं तब भी ये हो जाता है। ये जो वायरस है ऐसे स्प्रेड हो जाता है, दूसरे लोगों में पहुंच जाता है। तो जहाँ जिस एरिया में अगर बच्चों को होता है तो वहाँ के आसपास के बच्चों में भी ये हो जाता है खेलने कूदने के चक्कर में। लक्षण क्या है दोस्तों इसके? इसके जब बच्चे को होता है या किसी को भी होता है, उसके गले में दर्द होने लगता है, सूजन आ जाती है और धीरे धीरे पूरी बॉडी पे फुंसियाँ उठना शुरू हो जाती हैं। फुंसियाँ दोस्तों इस तरह से उठती हैं कि मतलब पहले पीठ पे उठेंगी, फिर जो है छाती पे, फिर पेट पे, फिर फेस पे और फिर डायरेक्ट पैरों पर। तो पैरों पे कम से कम ही होता है इन्फेक्शन। इस तरह से ये पूरी बॉडी में फैल जाता है। अभी जो इन्फेक्शन की जो फुंसियाँ होती हैं ये भी मतलब कि बनने का अलग तरीका होता है। इसमें क्या होता है कि जो माता में छोटी माता में एक्चुअल में जो फुंसियाँ बन रही हैं, पहले बनता है दोस्तों एक प्रकार से रेड स्पॉट बनता है, तो फिर उसमें बनता है एक ब्लिस्टर। मतलब कि ब्लिस्टर आप समझते हो, पानी भरना शुरू होता है और फिर ये धीरे धीरे पानी निकल जाता है, फिर वो सूख जाता है, तो वहाँ पर बिल्कुल हार्ड क्रस्ट टाइप का बन जाता है। तो सारी फुंसियाँ इस तरह की हो जाती हैं बॉडी में, और हो सकता है वो पेनफुल भी रहें। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती हैं अगर वो इस टाइप के मरीज के कांटेक्ट में जाती हैं तो उनको ये जो वेरिसेला जोस्टर वायरस जो है अफेक्ट कर देगा और उनको भी ये होगा, और यहाँ तक कि माँ और बच्चे दोनों को ये खतरा रहता है। मतलब कि जो वुमेन है, प्रेग्नेंट वुमेन है, उसको भी, उसके फीटस को भी। इसलिए कहते हैं कि प्रेग्नेंट वुमेन्स को जो है चिकन पॉक्स के मरीज के पास बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। कई बार कई लोग बोलते हैं कि ये जो माता आती है, मतलब छोटी माता, जिंदगी में सिर्फ एक ही बार होता है। ऐसा बोलते हैं कि अगर एक बार हो गया लाइफ में तो फिर से कभी नहीं होगा। उसका कारण मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो वेरिसेला जोस्टर वायरस जब शरीर के अंदर एंटर होता है तब जो हमारी एंटीबॉडीज़ हैं इसके लिए जो है एक्टिव नहीं थी, और एक बार माता आ जाती है, छोटी माता या चिकन पॉक्स एक बार हो जाता है तो हमारी जो बॉडी की एंटीबॉडीज़ हैं वो एक्टिव हो जाती है। मतलब कि हमारा इम्यून सिस्टम जो है उस मतलब फॉरेन पार्टिकल या उसको वायरस के प्रति एक्टिव हो जाता है। फ्यूचर में कभी भी छोटी माता का वायरस आता है तो वो उसको लड़ लेता है और फिर से हो नहीं पाता। तो ये कारण है कि हर इंसान को एक बार होती है, फिर से डबल नहीं हो पाता। अब बात करते हैं दोस्तों इसके ट्रीटमेंट की। दोस्तों इसका जो बचपन में ही सबसे पहली चीज़ तो ये है कि टीका लगाया जाता है, वैक्सीन्स, जो कि आजकल कंपलसरी हो गया है। तो जाहिर सी बात है बहुत कम देखने को मिलेंगे ये केसेस। अगर किसी को हो भी जाता है तो डॉक्टर्स जो है नॉर्मल सी दवाइयों से उसको ठीक कर देते हैं। अब बात की जाए हर्पीस की। कई बार क्या होता है, कई लोगों के शरीर के अंदर ये बैरिसेला जोस्टर नाम का वायरस पहुंच जाता है और जो है ठीक हो जाता है। कई बार क्या होता है कि उनके शरीर के अंदर रह जाता है और ये आगे चल के हर्पीस जोस्टर के रूप में बाहर निकलता है। यहाँ पे ये भी कंडीशन रहती है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं कुछ तो आपको टिप्स देना चाहूँगा। अगर किसी को चिकन पॉक्स होता है तो उससे दूरी बना कर रखें, उसके कपड़ों को अलग रखें, उसके जो पहनने ओढ़ने की चीज़ें हैं उसको अलग रखें, साबुन वगैरह अलग रखें, उसका टाइम पर इलाज जरूर कराएं, उसको जो है डाइट प्रॉपर दें, खाने को फल सब्जियाँ जरूर दें, जिससे क्या होगा वो ठीक होगा जल्दी जल्दी। दोस्तों ये तो थी जानकारी छोटी माता या चिकन पॉक्स के बारे में। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो दोस्तों। जय हिंद।